दोस्तों बारिश के समय में एक बंजारन कैसे अपने घर में गुजारा करती है, आइए आप लोगों को दिखाते हैं। अच्छा दीदी, यहाँ के होने के बाद फिर कहाँ जाएंगे आप लोग? मतलब अपने क्षेत्र में अपने बांधा है हाँ पूरा गढ़ है, हाँ औवा है, हाँ। पूरा गांव में है। मेरे दीदी के ससुराल वाले हैं। अच्छा, तो वहाँ आप लोग जाके ऐसे करते रहते हैं? अच्छा अच्छा, ये देख सकते हैं दोस्तों, ये मतलब इनका काम है और यही सब चीज़ के इनका कह लीजिए जीविकोपार्जन का एकमात्र साधन है और इसी से सब कुछ चलता है। और देख सकते हैं बारिश पूरा हो रही है और इसी में दोस्तों ऐसा गुजारा ऐसा चलता है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं पानी भी टपक रहा है और इनके लिए कह लीजिए कि दुखदाई होता है, गरीब के लिए दोस्तों बहुत ही दुखदाई होता है बारिश। ज़रूरी नहीं कि सबके लिए बारिश बहुत ही अच्छा हो।